बाल मित्रों आप बया पक्षी को जानते हैं अंग्रेजी में इसे टेलर बर्ड कहते हैं। इस पक्षी का यह नाम उसके घोंसले की बनावट के कारण पड़ा है इस पक्षी का कद तो चिड़िया से भी कम है छोटा कद और रंग वनस्पति जैसा होने से यह झाड़ी में भी आसानी से दिखाई नहीं देती है अत्यधिक स्फूर्ति वाला यह पक्षी सदैव उड़ने की फिराक में ही रहता है इस पक्षी की आवाज मीठी होती है तेज दोपहर में भी यह पक्षी अपनी ऊंची पूछ के साथ संगीत बिखेरता हुआ बगीचे में कूदता रहता है इस पक्षी के सिर पर लाल रंग की टोपी होती है और वह अपनी पूछ को ऊपर नीचे कर सकता है उसकी पीठ का रंग पीला हरा होता है जबकि पीठ के नीचे का भाग सफेद होता है दोनों तरफ आँखों के आसपास का भाग सलेटी रंग और हल्का भूरा होता है गर्दन के दोनों ओर एक काली पट्टी होती है जो चोंच से शुरू होकर गर्दन के नीचे तक जाती है नर व मादा दोनों दिखने में एक जैसे दिखाई देते हैं लेकिन नर की पूछ कुछ लंबी होती है जिससे नर को आसानी से पहचाना जा सकता है उसकी चोंच भी पतली व नुकीली होती है या पक्षी की विशेषता उसके द्वारा घोंसला बनाने की कुशलता में है पक्षी जगत में मात्र यही ऐसा पक्षी है जो पत्तों में छेद कर व उन्हें सीकर घोंसला तैयार करता है यह आम आसो पालव केली अडूसा, बैंगन व बादाम के पत्तों की एक साथ सिलाई करता है सिलाई के लिए यह मकड़ी के जाले या वनस्पति अथवा पत्तों के रेशे व धागे का उपयोग करता है धागे को पिरो यह उसमें गांठ भी लगाता है फिर सिले हुए पत्तों में रुई या उसके जैसी ही मुलायम वस्तुओं को बिछाकर वह उसे नर्म बनाता है फिर उसमें मादा तीन या चार अंडे देती है अंडों का रंग लाल धब्बों वाला हल्का पीला या पीला सलेटी रंग का होता है जिस पर जामुनी रंग के छींटे होते हैं अंडों को मादा सेती है बच्चों के पालन की जिम्मेदारी नर व मादा दोनों ही उठाते हैं बया पक्षी अपना घोंसला बस्ती के पास ही बनाती है जिससे कौवे उनके अंडों व बच्चों को किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचा सके कीड़े मकोड़े इल्ली, फल व फूलों का रस बया पक्षी की खुराक होती है छोटे कीड़े मकोड़ों को खिलाकर यह अपने बच्चों को बड़ा करती है बस शाम होने तक ही यह अपना शिकार करती है